हमारे पास मल्टीमीटर है और इस मल्टीमीटर से हम किसी भी चीज़ को आसानी से चेक कर सकते हैं और इसके जो वोल्टेज है वो नाप सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, हम जब भी मल्टीमीटर से बजर पर किसी भी चीज़ को यहाँ पर चेक करते हैं तो हमें इसका जो आवाज़ है वो यहाँ पर सुनाई नहीं देता है। तो देखिए, इसका जो साउंड है बहुत ही कम आ रहा है। मान लीजिए हमारे पीछे कहीं पर शोर होता है और हम इस मल्टीमीटर का यूज करते हैं, बजर से किसी भी चीज़ को चेक करते हैं कंटिन्यूटी पर, तो दोस्तों इसका जो आवाज़ है वो सही तरीके से हमें सुनाई नहीं देता है। तो आज हम इसकी आवाज़ को बढ़ाने वाले हैं बिल्कुल आसान तरीके से। तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल संजू लाइट 1218 पर, जहाँ पर आपको लाइट के बारे में नया वीडियो और जानकारी हमेशा मिलती है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये जो मल्टीमीटर है बिल्कुल यहाँ पर ठीक है। तो देखिए, हम इसको कंटिन्यूटी पर सेट कर हम जब किसी भी चीज़ को चेक करते हैं तो भाई इसका जो साउंड देखिए यहाँ पर बहुत ही कम आ रहा है और कभी कभी दोस्तों हमें इसका जो साउंड है बिल्कुल भी सुनाई नहीं देता है। तो यहाँ पर इसका साउंड बनाने के लिए, इसकी जो आवाज़ बढ़ाने के लिए हमें बिल्कुल छोटा सा काम करना है। तो दोस्तों, इसकी जो आवाज़ बढ़ाने के लिए सबसे पहले हमें इस मल्टीमीटर को यहाँ पर खोलना है। तो चलिए हम इस मल्टीमीटर को पीछे से खोल लेते हैं। तो यहाँ पर दो पेंच लगे हुए हैं, तो सिंपल आपको इन दोनों पेंचों को खोलना है और यहाँ पर मल्टीमीटर की जो आवाज़ है वो काफ़ी तेज़ होने वाली है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि नया वीडियो और जानकारी हमेशा दोस्तों आपके पास पहुंचती रहेगी। तो यहाँ पर इसके दोनों पेच हैं वो यहाँ पर खुल चुके हैं। हमें इस मल्टीमीटर को यहाँ पर खोल लेना है। तो यहाँ पर देखिए, मल्टीमीटर के अंदर आपको एक बैटरी लगी होती है और यहाँ पर जब हम किसी भी चीज़ को कंटिन्यूटी से चेक करते हैं तो यहाँ पर हमें जो आवाज़ सुनाई देती है वो यहाँ से सुनाई देती है। देखिए, इसके अंदर एक छोटा सा बिल्कुल स्पीकर लगा हुआ है, तो हम इस स्पीकर को यहाँ पर बजाकर दिखाते हैं। तो देखिए, जैसे ही मल्टीमीटर की दोनों जो पिरोक्स है जैसे हम इसको मिलाते हैं तो यहाँ पर देखिए इसका जो साउंड है कितना तेज़ यहाँ पर आ रहा है। और दोस्तों, यहाँ पर जैसे ही हम इसका जो कवर है यहाँ पर बंद करते हैं तो इसका जो आवाज़ है बहुत ही कम आता है। तो क्यों आता है? क्योंकि दोस्तों ये जो मल्टीमीटर है इसके अंदर से कहीं पर भी कोई भी छेद नहीं है। जैसे स्पीकर के पीछे आपने देखे होंगे छोटे छोटे होल होते हैं और उस स्पीकर की जो आवाज़ है उन छेदों के द्वारा बाहर निकलती है और हमें उसकी आवाज़ काफ़ी तेज़ सुनाई देती है। तो दोस्तों, हमें बस एक यहाँ पर छोटा सा होल कर देना है, बस आपको इतना सा काम करना है और आपका जो मल्टीमीटर है इसका जो साउंड है दोस्तों वो काफ़ी तेज़ होने वाला है। तो यहाँ पर आपको स्पीकर को हटाना है और दोस्तों यहाँ पर आप स्पीकर के बिल्कुल सही जगह पर आपको यहाँ पर होल करना है। देखिए, यहाँ पर आपको होल थोड़ा सा बड़ा करना है। तो यहाँ पर हमने सोल्डर आयरन से यहाँ पर होल कर दिया है, तो आपको भी दोस्तों यहाँ पर होल करना है और ये जो होल है इसकी अच्छे से यहाँ पर सफाई कर देना है। तो इस स्पीकर के सामने बिल्कुल यहाँ पर होल कर दिया है। आपको होल इसके स्पीकर के सामने ही करना है, तभी इसकी जो आवाज़ है वो काफ़ी तेज़ आएगी। तो यहाँ पर हम इस स्पीकर को यहाँ पर साइड कर देते हैं और यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये जो होल है बिल्कुल इसकी सीध में हुआ है। अब हम इस मल्टीमीटर को बिल्कुल यहाँ पर फिक्स कर देंगे और यहाँ पर देखना, ये जो हमारा मल्टीमीटर है वो यहाँ पर सही तरीके से बजेगा। तो हम इस पेचों को यहाँ पर अच्छे से टाइट कर देंगे। मल्टीमीटर है बिल्कुल यहाँ पर अच्छी तरीके से फिक्स हो चुका है और यहाँ पर देखिए इस होल के अंदर से दोस्तों यहाँ पर स्पीकर हमें बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है। और जैसे ही दोस्तों हम मल्टीमीटर की जो प्रोक्स हैं दोनों आपस में मिलाएंगे, यहाँ पर देखिए ये जो मल्टीमीटर है बिल्कुल सही तरीके से यहाँ पर साउंड कर रहा है, क्योंकि दोस्तों ये जो होल है वो हमने बिल्कुल स्पीकर के सामने किया है। और जैसे ही दोस्तों ये मल्टीमीटर का जो बजर लगा हुआ है ऐसे ही यहाँ पर बोलता है और इसकी जो आवाज़ है दोस्तों वो इस होल से हमें सुनाई देती है और इसकी जो आवाज़ है वो काफ़ी तेज़ यहाँ पर हो चुकी है। तो मैं एक बार यहाँ पर इसका जो आवाज़ है वो यहाँ पर यहाँ पर आवाज़ है दोस्तों वो यहाँ पर मैं सुनवाता हूँ। देखिए दोस्तों, इसकी जो आवाज़ है वो यहाँ पर कितना तेज़ हो चुकी है। मल्टीमीटर की जो आवाज़ है वो काफ़ी तेज़ हो चुकी है और आपको ये तरीका कैसा लगा कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि नया वीडियो और नई जानकारी हमेशा आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नया टॉपिक और नया वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।